किसी दिन चंपा मुझे काम करवा करवा कर मार ही डालेगी। चमन सोमरस लेकर आया हूँ, चल पीने चल। चल। कहाँ जा रहे हो कामचोर? यार चंपा, तुम मुझे कभी अपने दोस्तों के साथ जाने नहीं देती। अगर जाना है तो पहले ये ले बोल और उस जाली में डाल दे। अगर डाल दिया तो मैं जाने दे दूंगी। ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। अभी तो तूने एक गेम जीता है, 2 गेम और बाकी है। यार चंपा, तुम हर बार ऐसा ही करती हो। मैं नहीं खेलूंगा और गेम। निकल जाओ मेरे घर से और फिर कभी नहीं आना। ठीक है।